तो आप यहाँ देखेंगे फेदर इस पर आया हुआ है, तो इसका भी मैं बताऊँगा। और अगर फेदर नहीं आया हुआ तो किस तरह से चेक करना है वो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ देखिए ये हमने एक निकाल लिया। अभी हमें पता नहीं है बिल्कुल भी कि ये क्या है, ठीक है। तो हम लोगों को सबसे पहले क्या करना है, इसको यहाँ साउंड करेगा, थोड़ा सा मैं बंद कर रहा हूँ। इसको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों इसका जो है चोंच देखना है। चोंच जब आप देखेंगे तो रिंगनेक का बेबी का चोंच जो है, जो मेल होगा उसका ब्लैक और रेड होगा। ये ऊपर आप देख सकते हैं ब्लैक जैसा आपको